Hallelujah. Hallelujah. Let's give a clap of a living God. Hallelujah. खुदावंत के कलाम के अंदर देखेंगे, बट मेक श्योर कि आज ध्यान रखें, आज कम्युनियन है, कम्युनियन के लिए अपने आप को तैयार करें और पेंटिकॉस्ट के दिन के लिए भी अपने आप को तैयार करें। वी लुक एट द वर्ड ऑफ गॉड एंड रिमेंबर दैट टुडे इज अ कम्युनियन, सो प्रिपेयर योर हार्ट्स फॉर द कम्युनियन एंड रिमेंबर द डे ऑफ द पेंटिकॉस्ट। कितने लोग आज रेडी हैं वचन के लिए? हाउ मेनी पीपल आर रेडी फॉर द वर्ड? समबडी से हालेलुया। जिनके हाथ खड़े उनकी आवाज भी ऊंची होगी, हालेलुया। द वन हु विल रेज द हैंड, दे विल बी हालेलुया। आज से आपका आपकी वो गवाहियां शुरू होगी। फ्रॉम टुडे योर टेस्टिमनीज विल स्टार्ट, आपकी ब्लेसिंग शुरू होगी, योर ब्लेसिंग्स विल स्टार्ट। मैं कह रहा हूं कि वो इंटरनल होगी। आई एम टेलिंग यू दोस ब्लेसिंग्स विल बी इंटरनल। जो चीजें इंटरनल होती हैं वो कभी खत्म नहीं होती। थिंग्स दैट आर इंटरनल विल नेवर एंड। आपको आपको इंटरनल ब्लेसिंग के लिए परमेश्वर ने तैयार किया है। गॉड हैज प्रिपेयर्ड यू फॉर एन इंटरनल ब्लेसिंग। Somebody say हालेलुया। परमेश्वर के वचन क्या देंगे, बड़े ध्यान से आज का वचन सुनेंगे और समझेंगे कि परमेश्वर का वचन हम उससे क्या बात करना चाहते हैं। We look at the word of God and we will understand that what word of will going is going to speak with us। जितने मर्जी आप गीत गा लो, जितने मर्जी आप प्रार्थना करो, अगर खुराक आपके जीवन में नहीं है आप उसे समझ नहीं पाओगे। Though if you sing lot of songs and prayers but if you don't have the word of God you won't understand it। आपके जीवन में एक ऐसा मन्ना होना बहुत जरूरी है जिससे आपके जीवन में एक ऐसी अंडरस्टैंडिंग हो सके, और जब अंडरस्टैंडिंग से आप बोलोगे तो चीजें बहुत लंबी तक चलेगी। There must be such manna in your life in your life that you may understand the word of God and all the things will be settled in your life. Somebody say hallelujah. जल्दी से खुदावन के कलाम की तरफ देखेंगे। Let's see, हम पहला राजा उसकी 12 उसकी 25 से लेके 33 आयत तक पढ़ेंगे। We will look at the word of God, 1 Kings chapter 12 verse 25 to 33. आज कम्युनियन है तो बड़े ध्यान से इस वचन को सुनना, बड़े बारीकी से इसको समझना, क्योंकि आज का वचन बहुत खास है आपके लिए। It's a communion day today and look at the word of God keenly and understand it because it is very important. It says like this, let me read in English, उसके बाद हम हिंदी में पढ़ेंगे, ब्रदर जी ट्रांसलेट करेंगे उसे। It says like this, Jeroboam built up the walls of Shechem. It was in the hill country of Ephraim. Jeroboam made Shechem his home. From there he went out and built up a Peniel. Jeroboam thought, my kingdom still isn't secure. It could very easily go back to the royal family of David. Suppose the people of Israel go up to Jerusalem to offer sacrifice at the Lord's temple. If they do, they will again decide to follow Rehoboam as their master. Then they will kill me. They will return to King Rehoboam. He's king of Judah. So King Jeroboam asked for advice. Then he made two golden statues that looked like calves. He said to the people, it's too hard for you to go up to Jerusalem, Israel. Here are your gods who brought you up out to Egypt. He set up one statue in Bethel. He set up another one in Dan. What Jeroboam did was sinful, and it caused Israel to sin. The people even went all the way to Dan to worship the statue that was there. Jeroboam built temples for worshiping God on a high place. He appointed all kinds of people as priests. They didn't even have to be Levite. He established a feast. It was on 15th day of 8th month. He wanted to make it like Feast of Booths that was held in Judah. Jeroboam built an altar at Bethel. He offered sacrifice on it. He sacrificed to calves he had made. He also put priests in Bethel. He did it at the high place he had made. He offered sacrifice on the altar he had built at Bethel. It was on the 15th day of the 8th month. That's the month he had chosen for it. So he established the feast for the people of the Israel and he went up to the altar to the sacrifice offering. तब यरोबाम ने इसराइल के कोहिस्तानी मुल्क में सिकम को तामीर किया और उसमें रहने लगा, और वहां से निकलकर उसने फनोएल को तामीर किया। और यरोबाम ने अपने दिल में कहा कि अब सल्तनत दाऊद के घराने में फिर चली जाएगी। अगर ये लोग यरूशलेम में खुदा उनके घर में कुर्बानी गुजारने को जाया करेंगे तो उनके दिल अपने मालिक यानी यहूदा के बादशाह रहुबाम की तरफ मायल होंगे, और वह मुझको कत्ल करके शाह यहूदा रहुबाम की तरफ फिर जाएंगे। इसलिए उस बादशाह ने मशवरत करके सोने के दो बछड़े बनाए और लोगों से कहा, यरूशलेम को जाना तुम्हारी ताकत से बाहर है। ए इसराइल, अपने देवताओं को देख जो तुझे मुल्क के मिस्र से निकाल लाए। और उसने एक को बैत एल में कायम किया और दूसरे को दान में रखा, और ये गुनाह का बाइस ठहरा क्योंकि लोग इस एक की प्रस्तुति करने के लिए दान तक जाने लगे। और उसने ऊंची जगहों के घर बनाए और अवाम में से जो बनी लावी ना थे काहिन बनाए।
और यरोबाम ने आठवें महीने की 15वीं तारीख के लिए उस ईद की तरह जो यहूदा में होती है एक ईद ठहराई और इस मज़बा के पास गया। ऐसा ही उसने बैत एल में किया और इन बछड़ों के लिए जो उसने बनाए थे कुर्बानी गुजरानी, और उसने बैत एल में अपने बनाए हुए ऊंचे मुकामों के लिए काहिनों को रखा। और आठवें महीने की 15वीं तारीख को, यानी उस महीने में जिसे उसने अपने ही दिल में ठहराया था, वो उस मज़बा के पास जो उसने बैत एल में बनाया था गया और बनी इसराइल के लिए ईद ठहराई और बखूर जलाने को मज़बा के पास गया। आमीन। सभी बोलो हालेलुया। Let me conclude something. It's very important to understand. आज का वचन आपको बहुत गहराई में कुछ सिखाएगा। Today's word will take you into deep. देखिए ध्यान से सुनना कि आज एक रहोबाम और जेरोबाम के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। Remember that we are going to tell you about Jeroboam and Rehoboam. सुलेमान की औलाद जो थी उसका नाम रहोबाम था। The son of Solomon was the name. His name was Rehoboam. 40 साल तक उसने राज किया और उसके बाद उसके बेटे ने उस राज गद्दी को संभाला। He ruled for 40 years and after him his son took power. और रहोबाम के खिलाफ उसका कॉम्पिटिटर था जिसका नाम रहोबाम था। And there was a competent of him whose name was Rehoboam. और वचन में लिखा है कि एक ऐसा व्यक्ति जो उसके कंपटीशन में खड़ा है वो उसकी राजगद्दी को, उसकी संतुलित को, उसकी सभी पावर को, समर्थ को लेना चाहता था। And his competitor was about to take over all his kingdom and power. और वचन में ऐसा लिखा है जेरोबाम को ये पता था कि रहोबाम जॉनसा जो सुलेमान का बेटा है वो सुलेमान की गलतियां जरूर करेगा। And Jeroboam knows that Rehoboam who is a son of Solomon will rule over Judah. Somebody say hallelujah. अब वहां पे ऐसा लिखा कलाम में लिखा है कि जब सुलेमान जब मरा तो जब उसने उसके बेटे ने रहोबाम ने जब उस सारी संतुलित को संभाला उस वक्त उसने टैक्स हाई कर दिए। When Solomon died, his son Rehoboam took over and he raised the taxes upon people. और वो लोग चीखने लगे, चिल्लाने लगे और कहने लगे जो गलती तेरे बाप ने की थी तू उसको दोबारा दोहरा मत। And those people were crying and shouting and saying that the thing that your father has done, don't deny it. पर रहोबाम ने इस चीज को समझा नहीं और इस चीज को संजीदगी से लिया नहीं, बल्कि उसने वो गलती उसके बाप ने की थी। But he didn't understood that thing and he did the mistake that his father did. बड़े हाई प्रीस्ट याजक आके उसके साथ कहने लगे, उससे बात करने लगे कि ये काम ठीक नहीं है, जो गलती तेरे बाप ने की है तुझे इसको दोहराना नहीं है। And the high priest went to him and told him that your father has done this mistake, you don't have to repeat it. और उसी वक्त रहोबाम ने कहा कि मैं तुम्हारी नहीं सुनूंगा और मैं उन औरतों के साथ मशवरा करूंगा जिनके साथ मेरा संबंध है। And Rehoboam denied them and he said that I will be in relation with those people. जो गलती उसके बाप ने की, सुलेमान ने की, उसका भी काफी औरतों के साथ संबंध था और वो ही उसने किया, उसने उन औरतों के साथ मशवरा करना शुरू किया जिससे उसका नजायज संबंध थे। And he did the same mistake that his father did then and he was taking all the advices from the women that were out from that are foreigners. महायाजक आके उसको ये बताने लगे कि ये बात गलत है, पर कहता मैं तुम्हारी नहीं सुनूंगा बल्कि मैं उन औरतों की सुनूंगा जिसके साथ मेरा रिश्ता है। And he told the high priest that I will not listen to you, I will listen to the woman I have a relation with. और उसने जब उनकी सुना तो उनकी उन औरतें उसके कहने लगी कि तेरे पास पावर है, तेरे पास ताकत है, क्यों इसको वेस्ट करना चाहता, तो वो ही कर जो तेरे हाथ में है। And those women told him that you have a power, do whatever you want. 10 कबीलों ने बलवा किया, खिलाफ खड़े हुए और उस रहोबाम के खिलाफ खड़े हुए और उसकी संतलत उस जेरोबाम के पास आ गई। 10 tribes stood against Rehoboam and all the power went to Jeroboam. अब जेरोबाम बड़ा ताकतवर बन गया। And Jeroboam became mighty. अब जेरोबाम को ये पता था कि अब सारी संतलत उसके पास है, सभी इसराइली लोग, यरूशलेम के सभी लोग अब उसको राजा मानते हैं। And he knows that all the people of Jerusalem are considering him as a king. अब उसको पता था कि मैं कोई भी ऐसा गलत काम नहीं करूंगा जिससे मेरी पावर मुझसे चली जाए। And he decided that I will not do any mistake so that my power will be gone. अब यरूशलेम में उस त्योहार के टाइम पर यरूशलेम के लोग जितने जो वहां पे कतरे थे, बल्कि इजरायली लोग जो उसके संतुलित के लोग थे, सभी यरूशलेम जाएंगे क्योंकि वो उस मूसा की शरा को पूरा करने के लिए। And at the time of feast he knew that the people of Israel will go to Jerusalem to take part in that feast. अब जेरोबाम को डर आ गया कि मैं अपने लोगों को वहां नहीं भेजूंगा क्योंकि वहां पर रहोबाम है, वहां से अगर रहोबाम ने उनको मेरे खिलाफ भड़का दिया तो ये लोग उधर चले जाएंगे। And now Jeroboam is thinking that if my people will go to Jerusalem, Rehoboam will force my people to stand against me. अपनी जगह पर एक ऐसी जगवेदी बनाई, वहां पर एक ऐसा अल्टर क्रिएट किया और अल्टर क्रिएट करने के उसे कहा कि मैं राजा होने के बाद मैं ही यहां पर इस जगवेदी त्योहार को मैं पूरा करूंगा, अपने लोगों को वहां पर नहीं जाने दूंगा। And he decided to build an altar and told his people that I will not let my people go to Jerusalem and
they will worship him. उसने झूठे महाजाजा खड़े किए और लोगों को मिसलीड करते हुए वहां पर लोगों को वहीं पर त्योहार मनाने के लिए उकसाया और उनको वहां पर नहीं जाने दिया. And he made idols there and told his people that this is your god and he didn't let them to go to Jerusalem. उसने परमेश्वर के खिलाफ काम किया. परमेश्वर के खिलाफ काम करने के बाद वहां पर क्या हुआ, एक और जिस altar पे आप देख सकते हैं, जिस altar पे उसे जगवेदी पर जिसने उसने अपनी वहां पर जो सारे कार्य करना शुरू किए वो जगवेदी बीच में से टूट गई. And he stood against God and the altar he was sacrificed on, that altar was broken. टूटने का मतलब है आप कुछ बुरा होगा. It means that there is something bad going on. समझ से हालेलुया. मैं आपको थोड़ा brief कर रहा हूं. I'm going to come to the point now. I'm briefing it. I will come to the point. समझ से हालेलुया. उस वक्त वहीं पर क्या हुआ, वहां पे एक प्रॉफिट आया. At that time a prophet came. अहीजा नाम था उसका. And his name was Ahijah. और वहां वहां पर आके कहने लगा कि जो जेरुबम तूने काम किया ये परमेश्वर के खिलाफ किया है, अब इसकी तेरे को दंड मिलेगा. And he told him that the thing that you have done is against God and you will be punished. उसने कहा तूने झूठे नबी खड़े किए यहां पर. You have stood false prophets here. और तूने यहां पे झूठे प्रीस्ट खड़े किए. You have stood false priests here. और तूने अपने घमंड के कारण ये सारे काम को पूरा किया है. And you have done all this in your arrogance. और जब वो जब प्रॉफिट बोल रहा था उसी वक्त उसका हाथ स्टिफ हो गया. And when those prophet was speaking, his hand was stiff. जेरुबम का हाथ स्टिफ हो गया. Jeroboam's hand was stiff. और वो विदर हो गया. And it was dry. और कमजोर हो गया. It was withered. और वो उसका हाथ नीचे नहीं आ रहा था. And he couldn't lay down his hand. और प्रॉफिट ने उसे कर्स कर दिया. And prophet cursed him. और उसने माफी मांगने की कोशिश की. And he tried to repent. पर फिर परमेश्वर ने उसको एक बात बोली. But God told him one thing. Somebody say hallelujah. Now the real story starts now. अब यहाँ पे असली कहानी शुरू होती है. जोर से बोलो. आपको पता है परमेश्वर ने आपको बहुत सारी अथॉरिटीज दी है. You know that God has given you an authority. The moment you get baptized, जब आप बपतिस्मा लिए, हम कल भी इसके बारे में चर्चा कर रहे थे. The moment you get baptized, और जब आपने बपतिस्मा लिया, आपके मुख में वो शब्द खुदावन देता है. And God gives you that word in your mouth. जब आप बोलना शुरू करोगे, when you start speaking, तो काम होना शुरू हो जाएगा. Things will happen. Somebody say hallelujah. There's no other option. कोई दूसरा option नहीं, कोई दूसरी ताकत नहीं, कोई दूसरी power नहीं है. बस जब बपतिस्मा आप लेते हैं उसी वक्त परमेश्वर आपके मुख में ऐसे powerful words देता है. There is no other option, but when you are baptized, God gives you word in your mouth. कितने लोगों को पता है कि जब baptism होने से पहले और baptism होने के बाद मुश्किलें आती हैं. How many people knows that there are more troubles after baptism than before? मेरे घर से बड़ा क्लेश पे आती जब मैं बपतिस्मा लेना सीखा. My there was a big fight at my house when I got baptized. जो baptism लेने से पहले कई लोगों को बहुत problem होती है. And you will see more people have a problem when you're baptized. मेरे घर देख कट्टर सी कहते हैं तुम बपतिस्मा नहीं देना. My family stood against me and they said that he won't be baptized. बाप बेटे पाप रूप के नाम का बपतिस्मा नहीं होगा यहाँ पर. He won't be baptized in the name of Father, Son, and Holy Spirit. एक महीना लड़ाई रही घर पर. For one month there was a fight. Oh, somebody say hallelujah. पर मैं अड़ा रहा, खड़ा रहा. But I stood still. आने वाला टाइम मेरे लिए इजी हो गया. And the time, coming time was. कईयों को पहले नहीं मिलता, कईयों को बाद में मुश्किल होती है. People don't get before, but they are in trouble after. कईयों को बाद में मुश्किल इसलिए होती है क्योंकि सैटन को पता, शैतान को पता है कि इसके मुख में वो शब्द आ चुके हैं. अब they are in trouble after because Satan knows that they have those words. वो आपको pressurize करना शुरू करता है. He will pressurize you. आपको stress में डालना शुरू करता है. He will put you under stress. कि आप अपने stress में घूम जाए हैं. So that you may get into stress. आप उस pressurize में चले जाए हैं. So that you may live in that pressure. समझ से हालेलुया. कि आप परमेश्वर के नाम को, उस anointing को, उस power को समर्थ को समझ ना सके. So that you may not understand the power and authority and anointing of God. जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया तभी चमत्कार होने शुरू हुए. When Jesus got baptized, his problems increased. जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया तभी सैटन एंटर हुआ. When he got baptized, then Satan came. जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लेके अपने परमेश्वर पिता की मर्जी पूरे करने की शुरू की तब जाके मुश्किलें खड़ी हुई. When Jesus did his father's will, then he faced problems. क्रिश्चियन बनकर मुश्किलें नहीं होती. There are no problems when you're Christian. सच्चाई में चलने से मुश्किल होती है. There are problems when you're walking. रूह में चलने से मुश्किल होती है. Spirit. उस परमेश्वर के नाम के काम को पूरा करने में मुश्किल होती है. When you do the will of God, then there are problems. Oh, somebody say hallelujah. जोर से बोलो हालेलुया. अब वचन के अनुसार देखिए यहाँ पे ध्यान से सुनना. यहाँ पे बात क्या हुई कि इस व्यक्ति ने जेरुबम ने ये सोचा कि मैं उन लोगों को वहां पर नहीं भेजना चाहता. And Jeroboam thought that I will not let my people go to Jerusalem. क्योंकि मुझे लगता है कि अगर ये लोग वहां पर गए तो मेरा दुश्मन वहां पर, मेरा जो कॉम्पिटिटर है वो वहां पर बैठा है. Because I think that my enemy who is sitting there. And he started thinking now. वो सोचने शुरू हो गया. Somebody say, जोर से बोलो
आज मैं आपको बिब्लिकल MMH फार्मूला बताऊंगा आज. आई वांट टू टेल यू वन बिब्लिकल फार्मूला. एक MMH फार्मूला है. MMX फार्मूला इज देयर. MMH फार्मूला. MMH फार्मूला इज देयर. आज MMH का फार्मूला आपको पता लगेगा. एंड यू विल नो दिस MMH फार्मूला टुडे. Somebody say. जोर से बोलो. आर यू रेडी? अब वचन शुरू होगा. आर यू रेडी? जोर दी नहीं बोल दे. बड़े ध्यान से सुनना. अब वचन में लिखा जेरोबाम अब अपनी पूरी ताकत में है. वर्ड सेज दैट जेरोबाम इज नाउ इन हिज फुल पावर. द मोमेंट यू गेट बैप्टाइज्ड आपकी पावर है. आपके पास पावर थी और पावर रहेगी. व्हेन यू आर बैप्टाइज्ड यू विल हैव पावर एंड इट विल रिमेन. और पावर आपकी जिंदगी में इतनी सामर्थ्य रहेगी जो कुछ बोलोगे वो होगा. एंड दैट पावर विल बी सो स्ट्रांग इन योर लाइफ दैट व्हाटएवर यू से विल हैपन. आपको नहीं पता पर आपके दुश्मन को पता होता है. यू डोंट नो बट योर एनमी नोज. तभी वो आपके लिए बड़ी प्रॉब्लम खड़ी करता है. दैट्स व्हाई ही कम्स टू यू विद अ बिग प्रॉब्लम. वो इसलिए प्रॉब्लम खड़ी करता है उसको पता है अगर व्यक्ति ये बोलेगा तो मुझे भागना पड़ेगा. He does that because he knows that when you speak, he has to run. एक विश्वासी व्यक्ति जब बोलता है, Satan if or buts नहीं कर सकता. When a believer speaks, Satan cannot say if or buts. वो वहाँ पर अपनी मर्जी नहीं कर सकता, अपनी statement नहीं दे सकता. He cannot do his will at that point. उसको जाना पड़ेगा. He has to go. Somebody say, स्वर्ग की बात को पूरा करोगे तो स्वर्ग आपके साथ खड़ा है. If you do the will of God, then the God is with you. अगर स्वर्ग आपके साथ खड़ा, आपके खिलाफ कौन हो सकता है? If God is with you, who stands against? अगर स्वर्ग आपके साथ खड़ा है, तो कौन सी बीमारी आपके खिलाफ खड़ी हो सकती है? If God is with you, then which sickness is with you? The problem is that the stress God, the Satan has given you so much. और मसला यह है कि शैतान ने आपके इस इख्तियार को दबा डाला है. Satan has given you so much stress, so much that you could not able to concentrate on the power that God has given to you. और उसने आपको इतनी परेशानी में डाल दिया है ताकि आप खुदा उनके काम को पूरा ही ना कर पाए. समझ से हालेलुया. जोर से बोलो हालेलुया. कई बार ना लोगों को लगता है कि नो यू आर गेटिंग अ ब्लेसिंग, दुनिया की ब्लेसिंग आ रही है, इट्स फ्रॉम द लॉर्ड. समटाइम्स पीपल थिंक दैट दे आर गेटिंग अ वर्ल्डली ब्लेसिंग एंड इट इज ये खुदावंद की तरफ से है. मैं आपको बताता हूं, मैं क्लियर करता हूं कि वर्ल्ड से जो ब्लेसिंग आती है वो खुदा की तरफ से है कि शैतान की तरफ से. मैं आपको क्लियर करता हूं. आई विल क्लियर इट टुडे दैट दैट द वर्ल्डली ब्लेसिंग दैट यू गेट इज फ्रॉम. कई बार आपको दुनिया से blessing मिलेगी, खुदा की fellowship करने के लिए time नहीं होगा. Sometimes you'll get such a blessing from the world that you won't have a time to worship God. You will get a very good post, very good ranking की आपकी अच्छी job होगी, अच्छा business होगा, सब कुछ होगा, but you will not have a time for the Lord. You will have a good job, good business, good reputation, but you won't have time for God. It doesn't mean ये मत सोचो कि वो खुदा की तरफ से है. Don't think that this is from God. Satan को ये पता है इनको busy करना है कहीं ना कहीं. Satan knows that I have to make them busy. उनको ये पता, शैतान को ये पता, इन्होंने busy कर देता. He knows that if he will make you busy, then they won't worship. आपको पता है जो खुदा की तरफ से blessing कौन सी होती है? You know that what is the blessing from God? दुनिया में चाहे आपको मिले या ना मिले, आपके साथ एक peace होगा और understanding होगी. No world gives you or not, there will be a peace with you or an understanding. अगर आपके पास बहुत अच्छा business है, वो व्यक्ति जरूर church में होगा. And if you have a good business, that person will be in a church. चाहे वो कितना मर्जी busy क्यों ना हो, church में जरूर होगा. Though he is so busy, he will still be in a church. Somebody say, जोर से बोलो. परमेश्वर को पता कि किस व्यक्ति को किस समय में चर्च लेकर आना है. God knows that which person to be in the church at what time. खुदावंद को ये पता कि कौन सा व्यक्ति खुदावंद की हुजूरी में रहना चाहिए. And he knows that which person should be in his presence. खुदावंद इतना नहीं देता कि आप उसमें घूम जाओ. He doesn't give you that much so that you may be away from him. आपकी इच्छा इतनी होती है इसका कि आप घूमते हो. Your desire is that you आपकी एक्सपेक्टेशन इतनी होती है इसका कि आप घूम जाते हो वहां पर. Your expectations are so high, that's why you're lost. Somebody say, जोर से बोलो. अब याद रखना वहां पर वचन के अनुसार यहाँ पे लिखा जेरोबाम ने एक गलती की. यहाँ पे लिखा उसके अंदर एक डर था. Now understand that Jeroboam did a mistake because there was a fear inside him. एक डर आया उसके अंदर. There was a fear. खौफ था कि ये मेरे लोग जो मेरे हिस्से में बात करते हैं अगर वहां गए तो उधर के हो जाएंगे. He had a fear that the people who praise me if they go to Jerusalem they will stand against me. Somebody say, जोर से बोलो. अब यहाँ पे सुनो एक बात है कि यहाँ पर उसने एक झूठ बोला. No, here he spoke one lie. जेरोबाम ने अल्टर तैयार किया. And he prepared an altar. और नकली प्रीस्ट खड़े कर दिए वहाँ. And he make fake priests there. लोगों को कुछ नहीं पता लगेगा. So that people should not know. लोग का नहीं कुछ पता. People knows nothing. कई बारी हम ना परमेश्वर में होके ऐसा काम करते हैं कि पता कुछ नहीं होता, चली जाओ तो कुछ नहीं होता. Sometimes when we are in God, we do such a thing that let it go. अब समझो, विद द फर्स्ट पॉइंट इट क्लियरली मेंशन्ड हियर, द मोस्ट डेंजरस लाइज आर द लाइज यू टेल टू योरसेल्फ. पहला पॉइंट ये है कि जो सबसे खतरनाक चीज है वो ये कि आप अपने आप से झूठ बोलते हैं. सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक झूठ वो झूठ है जो अपने आप से बोला जाता है. द बिगेस्ट लाई इज द लाई दैट यू स्पीक्स टू योरसेल्फ. आपको पता है जो बाइबल में झूठ कहां से शुरू हुआ? डू यू नो दैट फ्रॉम वेयर दैट लाई स्टार्टेड? जोर से बोलो. आपको पता है पहला गुनाह क्या था? Do you know what was the first sin? झूठ. Lying.
पहला ये झूठ से शुरू हुआ था. It started from lies. When Satan came to Eve, जब शैतान ईव के पास आया, उसने क्या बोला? What did she told? सच बोला झूठ बोला? जोर दी बोलो. जब शैतान हवा के पास आया, उसने क्या बोला? When Satan went to Eve, what did she say? झूठ बोला कि सच बोला? Did she spoke? उसने झूठ क्या बोला? उसने क्या बोला वहाँ पर? ऐसा नहीं हुआ कि वो जब शैतान जब हवा के पास आया तो एकदम हवा उसकी बातों में आ गई. He made several attempts. It is not like that. When Satan came once to Eve, he made several attempts. He made several attempts again and again, again and again, again and again, again and again, again and again. So one time, the time will come and she will agree with me. उसने बार-बार कोशिश की, बार-बार उसने हवा को उकसाया और एक वक्त आ गया जब उसने शैतान की बात को मान लिया. ग्रीक वर्ड में एक बात लिखी है. शैतान कहता, you will be like Elohim. Or there is in Greek there is a word written and he told Eve that you will be like Elohim. Elohim का मतलब है like God. Elohim means खुदावंत की तरह. Like you will be like God. खुदावंत की तरह. जोर से बोलो, जोर से बोलो. आपको तो उसने झूठ बोला. And the lie she said. आपको तो उसने accept क्यों किया? Why did she accept that? कई कहते हैं कि उन्होंने सेब पसंद सी. Someone said that she liked apples. जोर से बोलो. ਪਸੰਦ ਪਸੰਦ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਜ. She didn't like anything. There is a big revelation behind it. ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੈ, she wants the freedom. ਉਸੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਚਾਹੀਏ ਥੀ. ਜੋਰ ਦੀ ਬੋਲੋ, ਜੋਰ ਸੇ ਬੋਲੋ. आपको पता है जितनी कानून है, व्यवस्था है, ये प्रिंसिपल है परमेश्वर का, कानून की बातें हैं, कई लोगों को बर्डन लगता है ये. All these laws and principles of the Bible, people takes it as a burden. क्या नहीं था उसके पास? परमेश्वर उसको जो मांगते थे वो उसको मिल रहा था उन्हें. She had everything whatever she asked for. But she doesn't have the freedom. लेकिन उसके पास आजादी नहीं. Freedom means that she wants to move not according to the law of the Bible, but she wants to move according to her own will. आजादी ऐसी कि वो खुदावंद के कानून पे चल के नहीं करना चाहती थी, बल्कि अपनी मर्जी से. She really wants the freedom in her life. और उसे इस तरह की आजादी चाहिए. वो आजादी चाहती थी अपने जीवन में. And she wanted that. Jeroboam ने एक गलती की, उसने झूठ बोला, वो आजादी चाहता था. Jeroboam spoke lie here because he wanted a freedom. वो फ्रीडम चाहता था कि मैं अपने दुश्मन से आजाद रहूं. And he wanted a freedom from his enemy. मैं लोगों को वहां नहीं भेजना चाहता. I don't want to send my people there. मैं चाहता हूं कि मेरे लोग मेरे रहें अब. I want my people to be mine. जोर से बोलो, जोर से बोलो. कई बारी हम ऐसा झूठ बोलते हैं. Sometimes we say that kind अपने आप से बोलते हैं. To ourselves. अपने आप को बताना शुरू करते हैं. We speak that lie to ourselves. You know, it's very hard for me to be in the law of the Bible. कि मेरे लिए खुदावंद के कानून पे चलना बहुत मुश्किल है. बड़ा मुश्किल हो रहा है कानून में और व्यवस्था में रहना. It is getting hard to follow this principle laws. में रहना. Follow these principles. Somebody say hallelujah. आप याद रखो, अब मैं आपको MMH का फॉर्मूला बताता हूँ. Now I'm going to tell you MMH formula. कई बारी हम M का मतलब होता है माइंड. M means mind. Again, M is mouth. M stands for mouth. And then again, H is heart. H stands for heart. जोर से बोलो, जोर से बोलो. जो व्यक्ति माइंड के साथ रिलेशनशिप करते हैं, माइंड के साथ बात करते हैं, वो बिजनेस करते हैं. The one who makes a relation with their mind, they are doing a business. जो व्यक्ति हार्ट के साथ डिसीजन लेते हैं, वो इमोशनल होते हैं. The one who takes decision with their heart, they are emotional. जो व्यक्ति माइंड और हार्ट के साथ मुंह का इस्तेमाल करते हैं, वो स्पिरिचुअल होते हैं. People who use their mouth and their heart and you guys proclaim it with their mouth, they are fruitful. जोर दी बोलो, जोर से बोलो हालेलुया. अब ध्यान रखना, आपने MMH का फॉर्मूला अपनाया हुआ है कि नहीं अपनाया हुआ है. Now understand that, have you considered the formula of MMH? This is biblical, hallelujah. ये biblical है. दिल से जवाब मत दिया करो कभी. Don't answer with your heart. दिल से कभी ना सोचा करो कि दिल से मैं काम करना चाहता हूँ. Don't say that I want to do this by पर heart. हर दिल के पीछे एक समझ होनी बहुत जरूरी है. Behind every heart there must be an understanding. हर thought के पीछे, हर ख्याल के पीछे, इच्छा के पीछे एक समझदारी होनी बहुत जरूरी है. Behind every thought there must be some kind of understanding. बहुत सारे लोग टूटे, बहुत सारे लोग गुलाम बने, बहुत सारे लोग बिखर गए हैं क्योंकि उन्होंने इमोशनल डिसीजंस लिए. Many people are broken, they are taken into captivity because they were emotional. जो लोग ज्ञान के साथ और इमोशंस के साथ बोलते हैं वो स्पिरिचुअल होते हैं, वो जीतते हैं. People who speaks with wisdom and they have the true emotions, they are spiritual. Oh, somebody say, जोर से बोलो हालेलुया, जोर से बोलो हालेलुया. Now it's very important to understand. अब ये व्यक्ति यहाँ पर है, उसने क्या सोचा? उसने सोचा कि मैं उन लोगों को वहाँ पर नहीं जाने देता हूँ, मैं अपनी मर्जी से कर लेता हूँ. And now this person thought that I will do my will and don't let my people go there. Somebody say hallelujah.
कई बार हमारी गलतियां ऐसी होती हैं, हमारी इच्छा होती है, हमारा डिजायर होता है, पर समझदारी नहीं होती. Sometimes we have those desires and those emotions, but we do not have understanding. You know, when we are doing like this, we are not a false Christian, false believers. हम झूठे विश्वासी नहीं हैं. If we are doing like this, we are not a false believers. हम अगर हम ऐसा कर ले तो हम झूठे विश्वासी नहीं. पर बाइबल कहती है, we are wicked believers. लेकिन कलाम मुकद्दस कहता है कि तुम एक बुरे विश्वासी हो. बोलो हुन जोर दी बोलो. वचन में लिखा बलाम और बलाक के बारे में जब पढ़ते हैं वचन में क्या लिखा, बलाम वाज नॉट अ फॉल्स प्रॉफेट बट ही वाज अ विकेड प्रॉफेट. एंड फॉर बलाम बाइबल सेज दैट ही वाज नॉट अ फॉर फॉल्स प्रॉफेट बट ही वाज अ विकेड प्रॉफेट, वो एक बुरा नबी था. विकेड प्रॉफेट होने का मतलब परमेश्वर सबको चुनता है. Wicked prophet means that God chooses you all. परमेश्वर बुरों को बुरे लोगों को भी चुनता है. He chooses bad people. गुनेगारों को चुनता है. He chooses sinners. पर बुराई रखो मत अब. But do not keep sin. अब वो उस चीज़ों को जो आप misleading वाली situations को आप अपने तरीके से उसको deal करना चाहते हैं, उसे अपने तरीके से deal ना करो, परमेश्वर की आत्मा से deal करो अब. Now don't deal those situations by your will. Deal it with God's will. Somebody say hallelujah. जोर से बोला hallelujah. अब ये व्यक्ति वहां पर सोच रहा है, जरोबाम सोच रहा है, परमेश्वर ने उसे अपॉर्चुनिटी दी. Now this person is thinking that God is giving him an opportunity. खुदा ने उसे मौका दिया. God gave him a chance. खुदा ने मौका दिया आपको. God give you a chance. Did God has given you an opportunity? क्या खुदावन ने आपको मौका दिया है? जोर दी बोलो. क्या आपका डिसीजन माइंड से है? Is your decision by your mind? क्या आपका डिसीजन हार्ट से है? Is your decision by your heart? अगर आपका डिसीजन माइंड और हार्ट के साथ दोनों होगा तो आप जीतोगे यीशु मसीह के नाम से. If your decision is by your mind and your heart, then you will be victorious. Because जब आप परमेश्वर के वचन को अपने अपने ज्ञान का हथियार बना लोगे तब जाकर आपके इमोशंस पैदा होने चाहिए. Because when you'll make the word of God as your weapon, then you will understand it. कोई भी ऐसा वीक इमोशन कभी अपने दिल में नहीं रखना. Don't have that weak emotion in your heart that this will happen, that will happen. That emotion will break you down. वो इमोशन आपको तोड़ डालेंगे. That emotion will tear you up. वो इमोशन आपको चीर डालेंगे. वो इमोशन आपको बर्बाद कर देगा. Those emotions will destroy you. Somebody say hallelujah. जोर से बोलो hallelujah. And that's what the Bible clearly mentioned. The most danger lie that he said is that कि उसने बोला कि उसने डर में होकर कहा कि मैं उन लोगों को नहीं भेजूं, मैं अपने तरीके से कर सकता हूं. And he had a fear in his heart that I will not let my people go. I will do it by my way. आपका तरीका बहुत हो सकते हैं. There could be so many ways of परमेश्वर का तरीका एक ही है. But there is only one way of God. And God really wants you to work in that way only. और खुदा चाहता है कि आप उसी तरीके पे चलें. अगर वो तरीका आपका है तो जीत आपकी है. And if that's your way, then the victory is yours. अगर वो पवित्रता वाला तरीका है, वो आत्मिक तरीका, तो जीत आपकी है. And if this way is in holiness, then अगर फॉर्मूला MMH वाला है, तो जीत आपकी है. If you are following MMH formula, then the victory is yours. अगर आपका फॉर्मूला एक पर टिका हुआ है, वो कभी काम नहीं करेगा. And if your formula is standing upon only one thing, it won't go. Somebody say hallelujah. Second point he mentioned is that he who offends God's promise does not secure himself. और जो खुदावंत के खिलाफ खड़ा होता है, वो अपने आप को बचा नहीं सकता. जोर से बोलो. कितने लोग अपने बच्चों का फ्यूचर बचाना चाहते हैं, अपना अपना स्टेटस बचाना चाहते हैं, अपनी सिचुएशन बचाना चाहते हैं, अपनी अपने अपनी सभी चीज़ों को बचाना चाहते हैं. आप अपनी सोच से किसी चीज़ को नहीं बचा पाओगे. Many people want to save their children, their status and their reputation, but by your thought you cannot save anything. किसने सोचा कि मैं उन लोगों को बचा लूंगा? Who thought that I will save those people? वो ये सोच रहा कि मैं अपने तरीके से बचा लूंगा. He thought that by myself I'll do it. मैं इस अपने तरीके से उन लोगों को वहां नहीं जाने दूंगा, बल्कि मैं अपने तरीके से सभी चीजों को देख कर लूंगा. He thought that according to my way, I won't let those people go there. I will settle down things my way. जोर से बोलो. आपका तरीका कुछ भी हो, पर परमेश्वर का तरीका कुछ different है आपके लिए. Your way is different than God. Bible एक चीज बहुत अच्छी तरह बयान करती है. God's Bible speaks one thing very clearly. कितने लोग उपवास की प्रार्थना observe करते हैं, fasting करते हैं? Many people do fasting. करते हैं वो लोग. आज नहीं किए, just different thing. कितने लोग करते हैं वैसे fasting? Many people follow fasting. Praise God. Hallelujah. आपको पता है आप फास्ट क्यों करते हो? Do you know why do you fast? पता है ना? Do you know? बोलो. हाँ जी, जोर दी बोलो. बंधन टूट दे भैन जी बोलते हैं. जोड़ी ताड़ी बजाओ, जोर दी बोलो हालेलुया. की होते हैं? Bondages are broken. सारे नहीं बोलते. मेरे पादरी साहब ने पता नहीं कुछ और ही बोलना है. बोलो हालेलुया. की टूटते हैं? बंधन टूटते. की टूटते हैं?
क्योंकि अगर बंधन इसलिए टूटते हैं क्योंकि तुसी चाहते हैं कि बंधन दे विच नहीं रहना चाहते bondages are broken because you don't want those bondages anymore आपको नहीं अच्छा लगता उस बॉन्डेज में रहना है you don't want to live in that bondage आपको पता कितने लोग बॉन्डेजेस में क्यों हैं Do you know why people are sitting in these bondages? The bondage means because they think a lot. Because they think a lot. वो anxiety box में रहते हैं. They are always living in anxiety. वो disorder box में रहते हैं. Disorder box में रहते हैं. वो एक ऐसे जगह मुकाम पे रहते हैं जो हिला हुआ है. आपको पता है ऐसा box आपके लिए नहीं है. That box is not for you. एक ऐसा fear आपके लिए नहीं है. That fear is not for you. ऐसी सोच आपके लिए नहीं है. That thought is not for you. ऐसा ख्याल आपके लिए नहीं है. Those thoughts are not for you. ऐसा desire आपके लिए नहीं है. Those desires are not for you. कई लोग इसके बारे में सोचते कल की होएगा. Many people think about that what will happen tomorrow. वचन कहता है कल की चिंता कल करेगा तेनु आज की चिंता करनी है. Word says that tomorrow will take care of itself. You have to think about today. Are you ready to do the worship with truth and spirit? क्या आप खुदावन की प्रस्तुति शुरू करने के लिए तैयार हैं? Are you ready to proclaim the will of the Lord? क्या आप खुदावन के काम को पूरा करने के लिए तैयार हैं? Are you ready to say God I am not ashamed of anything. I am a believer and I will do mighty things. क्या आप ये कहने के लिए तैयार हैं कि मैं शर्मिंदा नहीं होऊंगा खुदावन मैं तेरी मर्जी को पूरा करूंगा. I will do mighty things because my Lord lives forever. और मेरा खुदावन हमेशा तक जिंदा रहेगा. Oh somebody say hallelujah. जोर से बोलो हर एक व्यक्ति ये सोच में है कि मैं कल को मैं संभाल सकता हूँ वो नहीं संभाल पाएगा If a person is in thought that I will settle down my tomorrow, he won't. अगर वो ये सोचता है मैं उसे सिक्योर कर लूंगा नहीं कर पाओगे If he thinks that he will secure it, अगर आप अपनी सभी चीजों को परमेश्वर के हाथों में देते हो तब जाके बचाए जाते हो If you'll give everything in God's hand, then you are saved. Somebody say. आपको पता है इट्स वेरी इंपॉर्टेंट अगर आप परमेश्वर के हाथों में देते हो तो इट मींस आपको विधियों को कानून को मानना पड़ेगा इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट व्हेन यू गिव योर सिचुएशन इन गॉड्स हैंड देन यू हैव टू फॉलो दोस फोर अगर कानून को आप नहीं मानते हो जितने मर्जी आप लाडू खान क्रिश्चियन कहते हो नहीं कुछ होने वाला आपके साथ एंड इफ यू आर नॉट फॉलोइंग दोस लॉज देन यू आर यूजलेस बिलीवर्स आज जितना मर्जी आप कहोगे हम इतने साल से विश्वासी हैं हमें इतनी बाइबल पता है कुछ नहीं होने वाला आपके साथ एंड इफ यू विल से दैट वी आर बिलीवर्स सिंसियर एंड वी नो बाइबल नथिंग विल हैपन आपके जीवन में आपके जीवन में कानून होना बहुत जरूरी है There must be a law in your life. तभी परमेश्वर ने कानून दिया था उस वक्त That's why God gave us Jeroboam ने अपनी सोच के साथ उसको पूरा किया But Jeroboam did by his will. और Jeroboam को खुदा ने मौका दिया खुदा ने कहा कि जा मैं तेरे को संतुलित देता हूँ तेरे को लोग देता हूँ तेरे को पावर देता हूँ अब मेरे हुक्म के बीच में रहना And God gave him chance that I give you power and people now be with me. पर उसने सोचा कि नहीं लेट मी सिक्योर इट बट ही थॉट कि मुझे ही करना होगा मुझे बचा लेने दो मैं बचाऊंगा मुझे कर लेने दो आई विल सिक्योर देम आपको पता प्रॉब्लम क्या होती है द थिंग इज नॉट दैट कि आपको ज्ञान है प्रॉब्लम इज दैट आपको हाफ नॉलेज है द प्रॉब्लम इज दैट यू हैव अ हाफ नॉलेज योर हाफ नॉलेज बड़ी डेंजरस है दिस हाफ नॉलेज इज आपको ये पता है कि यीशु मसीह के नाम से बदरुहें भागती हैं यू नो दैट बाय द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट इविल्स फ्ली पर आपको ये नहीं पता कि उनके सामने कैसे जाना कैसे है बट यू डू नॉट नो हाउ टू फेस देम जोर दी कई बार लोग प्रार्थना कर रहे फिर मैंने कहते पादरी साहब आओ जरा पीछे चीजें आ रही हैं जी समटाइम्स पीपल से दैट पास्टर इफ यू विल प्रे फॉर समवन देन दोस इविल स्पिरिट्स विल फॉलो अस एक भैन दुआ करके आ गई तो रात को कहते किचन से कोई चाय बनाई जाता जी एंड वन वुमन प्रेड एंड केम होम एंड शी कॉल्ड मी एंड सेड दैट समवन इज मेकिंग टी एट इन किचन केड़ी बदरू है जिन्हों चाह पींदा बड़ा शौक है And I thought that which evil spirit is that who is so fond of drinking tea? और उस बहन में इतनी घबरा गई इतनी डर गई कहते कि पादरी साहब चाह पत्ती अपनी खुल जाती है अपनी बंद हो जाती है चक्कर बड़ा भैड़ा हो रहा जे थे And she was so scared that the tea is by making by itself. Somebody say hallelujah. मैं यूरोप में था अपनी वाइफ के साथ वहां पर एक वाइट फैमिली थी हम उनके साथ बैठे हुए थे वहां पर भी प्रॉब्लम हो रही थी आई वाज इन अ यूरोप विद माय वाइफ एंड वी वर सिटिंग विद अ वाइट फैमिली दे वर नाइस पीपल दे वेरी क्वाइट पीपल दे वेरी जेंटल पीपल दे वेरी सिविलाइज्ड पीपल वो बहुत अच्छे लोग थे बहुत सुलझे हुए लोग थे बड़े पोलाइटली बात करते हैं एंड दे वर स्पीकिंग वेरी पोलाइटली पहले वो बड़े पोलाइटली मुझसे बात कर रहे थे कि पास्टर देयर सम प्रॉब्लम इज गोइंग ऑन एंड दे वर टॉकिंग वेरी पोलाइटली एंड दे टोल्ड मी दैट पास्टर खुदा यहां पे कुछ गलत हो रहा है पास्टर यू हैव टू प्रे आपको हमारे लिए You have to do special prayer in the kitchen only. आपको हमारे किचन में जाके एक खास दुआ करनी होगी। मैंने कहा चलो आटे पानी पे दुआ करते बरकत पड़ेगी। चलो करते हैं दुआ। And I thought that let's pray for their floor and oil and there will be a blessing. बाणी कहती जिस घर जाओ उस घर की सुख सलामती मांगो। And Bible says that wherever you go, pray for that house. उधर मसले कुछ और सीगा। And but there was a different problem. उधर भांडे कोई मांजता हूँ दसी आपी। And someone washes their dishes by itself. बोलो हालेलुया। जोर दी बोलो। पता है प्रॉब्लम इज नॉट दिस
मसला ये नहीं, प्रॉब्लम ये नहीं है कि वहाँ पे हो क्या रहा है, प्रॉब्लम इज नॉट दैट व्हाट इज हैपनिंग, प्रॉब्लम ये कि उनके जीवन में क्या हो रहा है, प्रॉब्लम इज दैट व्हाट इज हैपनिंग इन देयर लाइफ, लॉट ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग इज गोइंग ऑन नाउ, बहुत सी अविश्वासी यहाँ पे फैली हुई है, शैतान ने आपको एक ऐसी पोजीशन पे खड़ा कर दिया है, सैटन हैज स्टूड यू एट अ प्लेस, यू विल कीप थिंकिंग, अब सोचते जाएं, आप सोचते रहेंगे, यू विल कीप थिंकिंग, आपको पता है सबसे बड़ी बीमारी सोचना है, यू नो दैट द बिगेस्ट डिजीज इज थिंकिंग, जितना आप ज्यादा सोचोगे उतने आप तंग हो जाओगे, मोर यू थिंक लेस यू ग्रो, जितना खुदा पर छोड़ दोगे उतने आप खुश रहोगे, द मोर यू लीव टू द गॉड देन यू आर हैप्पी, ओह समबडी से हालेलुया, साडा सिस्टम बिल्कुल अलग है, आवर सिस्टम इज वेरी डिफरेंट, साडा तरीका बड़ा अलग है, आवर वे इज वेरी डिफरेंट, ओह समबडी से हालेलुया, डॉक्टर कुछ कहे फिर भी असि हसते हैं, फिर भी असि खुश होंगे, सानू ये पता होता है डॉक्टर ने फाइनल डिसीजन नहीं देना, साडे रब ने फाइनल डिसीजन देना है, व्हाटएवर डॉक्टर इज सेइंग वी नो दैट माय गॉड विल टेक अ डिसीजन, नॉट द डॉक्टर, ओह समबडी से हालेलुया, मैं उन परिवार को यही बता रहा था, सिस्टर को मैं ये बता रहा था, मैंने कहा बहन देखो ये पता है कि परमेश्वर की सामर्थ काम करती है, पर तुझे ये नहीं पता उस सामर्थ को कैसे कैरी करना है, I was telling that sister that you know that how God's power works but you do not know how to use that If power. If you're carrying the word of God it means that you will implement the word of God. अगर आपको खुदावंद के कलाम का पता है तो आपको पता है कि उसे इस्तेमाल कैसे करना होगा, एक कल मैं तुम्हें और क्लियर कर दूंगा आज, I want to clear you one more thing. जितना वचन सुनते पे उतना फंसते भी पे, the more you read the word you are getting into problem. जोड़ दी, हमने बहुत सुना है। We have heard that a lot. खुदा ने काका के इधर मुंह आ जा, तू सुनिया तो इधर ही आ तू। Now God says that you have heard it. Now come to me. जिन्हाने ज़्यादा सुनिया है, the one who have heard a lot. खुदा उन्हा तो ज़्यादा साब लेता है। God is expecting a lot from them. ये ना कोई कल चर्च ही ना हो अगले संडे तो सही। No, you do not say that we will not come to church next Sunday. जोड़ दी बोलो। आपके जीवन में हिसाब खुदावन उनसे लेता है जो ज्यादा सुनते हैं। The judgment is upon them who listens a lot. आज ये परमेश्वर का वचन आज आपके साथ इसलिए बात कर रहा है, परमेश्वर आपको खड़ा करना चाहता है। Now the word is talking to you a lot because he wants to exalt you. शैतान आपके तरफ है, आपको जोर से थप्पड़ मारो उसको। If Satan comes to you, slap him. और वो भागे वहां से। And he will run. वो आपकी जगह पर कभी अपना एम्पायर ना बना सके। He should not make his empire at your place. उसका किंगडम खड़ा ना हो सके। His kingdom should not be there. जोर से बोलो। आपको पता शैतान का कोई किंगडम नहीं है यहाँ पर। You know that Satan doesn't have any kingdom here. वो कब्जा करता है विश्वासियों की जगह पर। He captures the places that believers have. उसके पास कोई बॉडी नहीं है। He doesn't have any body. वो परमेश्वर की बॉडीज में आता है, लोगों की बॉडी में आता है। He looks at your bodies. और ये दुनिया का कानून है, यहाँ पर इधर जगह फिल्मों में बदरुमा दिखाते इधर नहीं होता, जिधर फिल्मों में दिखाते हॉरर शो में वैसा नहीं होता। It is not happening here as it is happening in a horror show. जोर से बोलो। कितनी बड़ी बड़ी दाव सिंह होंगे इधर भूत नहीं होंगे भूल जाओ। You won't see evil spirit having horns on his head. जोर से बोलो। रात तो 12 बजे कोई टूटी खुली रह जाए बात सुनी सारे बात काम हो गया थे। And if you think that the tap is open in the night, you think that there is an evil spirit. हम तो ऐसी जा नहीं सकते। Now we cannot. जोर से बोलो। अब पता प्रॉब्लम किसने क्रिएट की है? You know who had made that problem? मीडिया ने क्रिएट की थी। मीडिया हैज डन। शैतान ने क्रिएट की थी। Satan has done. शैतान कहता मैं तुम्हारे बाथरूम से भी हूं। Satan says I am in your bathroom. मैं तुम्हारे किचन से भी हूं। In your kitchen. मैं तुम्हारी किताबों से भी हूं। In your books. मैं तुम्हारे फोन से भी हूं। In your phone. मैं तुम्हारी हर जगह से हूं। Everywhere. पर शैतान तू हर अपनी हर जगह पे अपने हुकूमत दस जानक मैं हर जगह पे हूं। And he proclaims that I am everywhere. तो रब किथे हुंदा है? But where is God? रब किथे अपने किथे रब दिल दिल च तो डर हैगा आ दिल च तो यह पता है भूत हुंदा आ वो आजूगा फड़ लूगा रब किथे आ यू नो देयर इज अ प्रॉब्लम दिस इज कॉल्ड अ हाफ नॉलेज All these fears are called a half knowledge. ये half knowledge है. This is half knowledge. आपको पता इसी डर से आप अपने future को secure कर रहे हो. And due to that fear, you are securing your future. इतनी डर से पैसे कमाए जा रहे, जोड़ी जा रहे, कल नू ठीक रहेंगे. And with that fear, you are keep making money and saving it, and you say tomorrow will be safe. It's not biblical. ये Bible के कितने साल से नहीं. ये biblical नहीं है. It is not biblical. It's good that you have that kind of properties. आपके पास हो, आपके पास धन हो. It's good to have it, but it's not a final, ultimate decision. अच्छा है कि आपके पास दौलत
दौलत हो, आपके पास घर हो, लेकिन ये आपका एक आखिरी मुकाम नहीं। We are in peace of having materialistic things. और हम इस चीज में बहुत असुदा होते हैं इन दुनियावी चीजों को लेकर। परमेश्वर कहता है जिसके पास बहुत सब बहुत कुछ है ना, अगर वो आकर परमेश्वर की बंदगी करता है, आराधना करता है, उसका बड़ा प्रतिफल नहीं है। If the God says that the one who has everything and he comes to me and worships me, जिसके पास कुछ भी नहीं, उसको ये नहीं पता कल क्या खाना है, पर वो आगे फिर भी परमेश्वर की महिमा करे, खुदावर कहता है वो कभी भूखा नहीं रहेगा। The one who has nothing and still he is worshiping God, God says he will never die with hunger. Oh, somebody say hallelujah. समझो ये बड़ी अकलमंदी वाली बात है और इस समझदारी बात को अपने जीवन में रखो आज। This is a course of wisdom and keep that wisdom in your heart. जेरुबम इकट्ठा करना चाहता था। Jeroboam wanted to gather. जेरुबम अपने जीवन में सब कुछ चीजें रखना चाहता था। He wanted to have many things in his life. अब वो डर रहा है कि रहबम वहां पर है। And now he is scared that Rehoboam is there. आपको भी ये डर है कोई ना कोई शैतान वहां पे बैठा हो मुझे वो मार देगा। And he knows that there is a Satan, he will kill me. शैतान की क्या मजाल है जहां आप खड़े हो वो वहां पर आ जाए। But my Satan has that where you will stand, he will come. जोर दी ओ जोर दी बोलो हालेलुया। आपको पता है मैं हर प्रार्थना के बाद, हर फास्टिंग प्रेयर के बाद मैं महसूस करता हूँ कि बदरुएं फॉलो करती हैं। You know that after every fasting prayer I feel that evil spirits are following me. और वो हमेशा फॉलो करेंगी, हमेशा तंग करने की कोशिश करेंगी, हमेशा मुश्किल क्रिएट करने की कोशिश करेंगी। And they will always follow me and try to make any problem. आपको पता है जब मैं अपने रूम, अपने घर का दरवाजा खोलता हूँ, And the moment I open the door of my house, मैं जब दरवाजा बंद कर देता हूँ, When I close the door, वो अंदर नहीं आ सकती। They cannot enter. जोर से बोलो। तभी वचन में लिखा है कि शैतान दरवाजे के बाहर मुंह फाड़ के खड़ा है किन्नू मार दवे। That's why Satan invades outside your door, that who should he kill? मेरे घर के बाहर होंदा है, अंदर नहीं कोई आ सकता। They can stand outside my house, but they cannot. Do you believe this? क्या आप ईमान रखते हैं? जोर से बोलो हालेलुया। जोर से बोलो हालेलुया। जोर से बोलो हालेलुया। शैतान बाहर आपके दरवाजे के बाहर खड़ा होकर शोर मचा सकता है, पर आप पीस में सो गए यीशु मसीह के नाम में। Satan can shout outside, but you will sleep in peace. आपके आस पड़ोस में मुश्किल क्रिएट हो सकती है, पर तेरा घर कभी टूटेगा नहीं। Around you there should be problem, but your house will be saved. और तेरे घर में वो गवाहियां होंगी यीशु मसीह के नाम में। तेरे लोगों में गवाहियां होंगी, तेरे बच्चों में गवाहियां होंगी। आई क्लेम एवरी डे, और मैं इस बात को अंगीकार करता हूँ। Do you claim this thing? क्या आप अंगीकार करते हैं? Do you claim it? क्या अंगीकार करते हैं? जोर से बोलो हालेलुया। थोड़े बोल दे, जोर से बोलो हालेलुया। जोर से बोलो। कहने का मतलब जब वो क्लेम करना शुरू करोगे तो आपको ज्यादा सोचना नहीं पड़ेगा। And if you claim it, you want thought. That's why the who offends God's promise does not secure himself. और जो खुदा उनके वादों के बरखिलाफ खड़ा होता है वो खुद को बचा नहीं सकेगा। आज वो व्यक्ति कमजोर वही है जो परमेश्वर के खिलाफ खड़ा है। And the person who's standing against God is weak. आपको शैतान की क्वालिटीज के बारे में जानने की जरूरत नहीं, आपको परमेश्वर के बारे में जानने की जरूरत है। You don't have to know about the qualities of Satan, you have to know what God is. ये ना सोचो शैतान कितना होता है, कितना होता है, आपको खुदा के बारे में जानने की जरूरत है आज। Do not say that from where that Satan is coming. You must आपको know where खुदा God के बारे में जानोगे तो शैतान भाग जाएगा। If you know about God, Satan will run. समझो अपने दिल में ऐसा डर मत रखो। Understand and don't have that fear in your heart. Somebody say, आपको पता कई लोगों को कुत्तों से डर लगता है? You know that some people are scared of dogs. डरते कई लोग कुत्तों का ना होंगे ना साढ़े इतने, तो चलो सिविलाइज कुत्ते आ पाकिस्तान से, जेडे इंडिया के बड़े बदनाम कुत्ते है, अवारे है ना। बोलो हालेलुया। जोर दी बोलो। आपको पसीना आना शुरू हो जाएगा। You know that behind your knee in your on your leg, आपकी body का ये वाला part बहुत sensitive है। And that part of your body is very sensitive. This is very sensitive part. This is very ये बहुत हसास है। जब paper मुश्किल होना आ जाए ना सामने, तो आपकी सबसे पहले लाते कांपती हैं। And if you have a paper, then your legs are trembling, shaking. बोलो हालेलुया। होंदा कि लकी कांपदा, पहले सिर नहीं कांपदा, हाथ नहीं कांपदे, लत्ता कांपदी है। हालेलुया। वो क्यों कांपने शुरू हो जाती है, ये एक साइंटिफिक बात है। ये It is happening because there is a scientific reason behind. अब उनको वो स्मेल कर लेते हैं कि ये बंदा घबराहट में है। Now dog smells that this person is so scared. और ताइयों बाटते हैं यार। That's why they bite him. अगर रात को ये लोग कहें लाइट ऑन रहनी चाहिए थी, इतनी भी रहनी चाहिए थी, उतनी भी रहनी चाहिए थी, फिर जाके नींद आनी है, बोल जो शैतान आना ही आना है उन्हें। And if you think that the light should be on at my house, then I will sleep and Satan cannot come. जोर से, जोर दी,
बड़ी जन ऑर्डिनरी गल्लां हैं पर दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इदे करके बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो रही हैं एंड ड्यू टू ऑल दोस थिंग्स देयर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स देयर और अगर ये आपकी लाइफ में चल रही है तो समझ जाओ कि यू आर इनटू हाफ नॉलेज और अगर ऐसा हो रहा है तो जान जाइए कि आप आधी आधी नॉलेज रखने वाले क्रिश्चियन हो पर फिर भी घबराहट में हो यू आर क्रिश्चियन बट स्टिल यू आर इन स्केयर्ड आप प्रार्थना तो करोगे तो फिर उसके बाद फिर चिंता करोगे यू विल प्रे एंड देन स्टिल यू विल डाउट समबडी से जोर से बोलो मेरा परिवार एक बहुत मुश्किल से निकला माय फैमिली गॉट आउट फ्रॉम सच अ प्रॉब्लम और ऐसे चैलेंजेस मैं और मेरा परिवार देखता है एंड देयर सच अ प्रॉब्लम्स दैट माय आई एंड माय फैमिली सी पर खुदावंद का शुक्र मैं इस करके करता हूं बट आई वर्शिप द लिविंग गॉड मेरा पार्टनर जो है वो मुश्किल की बात नहीं करता दैट माय पार्टनर डजंट से अबाउट दैट प्रॉब्लम ओ समबडी से अपने अपने पार्टनर के लिए प्रार्थना करा करो हमेशा कि भी ऐसी मुश्किल की बात कभी दोहराए ना ऐसे टेंशन की बात कभी दोहराए ना अपने घर में ऐसी टेंशन की बात कभी ना करो वहां पर डू नॉट स्पीक दैट प्रॉब्लम डोंट गिव अ क्लू एंड चांस टू सेट एंड टू इंटरवीन इन योर रिलेशनशिप इन योर टॉक्स और शैतान को ऐसा मौका ही ना दीजिए कि आपके कलाम में आपकी बातों में आए तभी खुदा ने कहा था जागते रहो प्रार्थना करते रहो कि तुम अजमाइश में ना पड़ जाओ दैट्स व्हाई गॉड हैज सेड राइज अप एंड प्रे सो दैट यू मे नॉट बी लेड इनटू टेम्पटेशन आर यू फ्री टुनाइट आर यू फ्री टुनाइट समबडी से हालेलुया समबडी से हालेलुया आपको अपने दुश्मन का डर नहीं होना चाहिए यू डोंट हैव अ स्केयर्डनेस ऑफ योर एनिमी आपके दुश्मन को अब से डरना चाहिए अब योर एनिमी शुड बी स्केयर्ड ऑफ यू आप यीशु मसीह को मानते हो दैट यू बिलीव इन क्राइस्ट आप यीशु मसीह पे भरोसा रखते हो यू बिलीव इन हिम वो आपकी आपकी एरिया में आपकी टेरिटरी में कदम ना रख सके अब एंड सैटन कैन नॉट एंटर इन योर टेरिटरी वो आपकी जगह पर अपना अपना हुक्म ना चला सके ही मे नॉट रूल एट योर प्लेस स्टॉप थिंकिंग डोंट टेक द स्ट्रेस एंड गिव ग्लोरी टू गॉड सोचना छोड़ दीजिए अपनी फिक्रों को खत्म कीजिए सेड माय गॉड हैज प्लांड समथिंग बेस्ट फॉर मी कहिए मेरे खुदावंद ने मेरे लिए अच्छा मंसूबा बनाया I am a righteous and a chosen vessel of a living God और मैं एक सादिक और एक चुना हुआ विश्वासी हूं कुछ भी हो जाए मैं मेरे मेरी मेरी बेटी मेरा बेटा मेरी बहन मेरा बाप मेरा कोई भी कहीं पे भी जाएंगे वो ब्लेस रहेंगे Now my family my son daughter my parents they wherever they will go they will be blessed Somebody say hallelujah जोर से बोलो हालेलुया He appointed everything according to his own will. Jeroboam ne sab kuch apni marzi se banaya. Par usi waqt wahan pe problem create hui. And at that very moment there was a problem. God said, Khudaon ne kaha ke aaj ke baad tu kamzori mein rahega. From today you will be in weakness. Wo pashchatap kiya usne. He repent. Usi waqt wahan us prophet ne bola, ja tujhe main dobara changa karta hu. At that very time prophet blessed him. The best thing starts now. Achhi cheez ab se shuru hui. Thoda vachan zyada dil te nahi laga. Is that this does this word offend you lagna chahida si it has to be galti hui lagna chahida si jor se bolo it had to be tanu pata kal last week maine kya vichar kiya tha kisko pata do you know what I have preached last week naal de guandi ne pichle saal tanu kehdi gal kahi si eh tanu pata chupdi gal kahi si you know that your neighbor has said something bad to you last year and you remember that main ta kade nahi bhul sakda I cannot forget it. Kyunki kithe lagi si ho? Because it hit on your heart. Te kithe lagi si? It hit on your heart. Vachan bhi agar itthe lagge na fir sariyan cheezan solved hai. If word hits at your heart. Vachan pata kithe lagda? Itthe lagda, itthu nikal jata te hole hega ya dooja. And you are hearing the word of God from one ear and leaving it from the other ear. Itthu lagda, itthu nikal janda hai. It comes from one ear and for agar aapko ye vachan yahan pe lage na if your word comes to your heart. Main kahun aap seedhe rahe honge ya seedhe raste pe chaloge koi way crooked nahi banega aapka. You will walk straight and no way of your will be crooked. The best part is this, the moment God saw everyone. अच्छी बात यह है कि जब खुदावंद आपको देखता है परमेश्वर ने कहा इनको मेरे लहू की जरूरत है God says that they need मेरे, my blood. मेरे बदन की जरूरत है they need my body. मैं इनके लिए अपना लहू और बदन देने जा रहा हूं For them, I'm going to give my blood and body. चाहे जे जितने मर्जी निकम्मे क्यों ना हो चाहे जितने मर्जी नलायक क्यों ना हो पर मैं इनको लायक बनाऊंगा अब Though if they are useless, they cannot do anything, but I will make them able. आपके साथ चाहे जिसने जो मर्जी किया हो, but the best thing आपके साथ हुई कि आपके परमेश्वर ने अपना लहू देके आपको खरीद लिया अब Whatever bad has happened to you, remember that God has bought you with His precious blood. अब परमेश्वर ने कहा कुछ भी हो जाए कोई भी इंसान कोई भी व्यक्ति कोई भी जन इस प्राइस को पे नहीं कर सकता God has said that now whatever happens, no one can pay this price. Oh, you are a precious generation of a living God. और खुदावंद के आप चुने हुए लोग हैं Oh, somebody say. Somebody say, are you ready for this? क्या आप तैयार हैं? The communion is here right now, and you really need to tell to God, God, hallelujah. Though I was into a lot of mistake, but your precious blood has given me opportunity, and He has cleansed me completely now. और आज communion का वक्त है और कहिए कि खुदा उनका लहू ऐसा है जिसने मुझे धोकर साफ कर डाला है. And I am free. मैं आजाद हूँ. I am free. मैं आजाद हूँ. I am free. मैं आजाद हूँ. Somebody say. Somebody say.
खड़े हो जाओ अपने पैरों पर जल्दी से. हालेलुया. आई रियली वांट यू टू स्टैंड, लिफ्ट अप माय हैंड्स टुवर्ड्स द लॉर्ड. हालेलुया. अपने हाथों को उठाओ सभी. अपने परमेश्वर से कहे, खुदावन हालेलुया, खुदावन तेरे वचन को सुना मैंने. हालेलुया. जो खुदावन जो गलती जेरुबाम ने की, अब तेरा बेटा तेरा बेटी वो करेगा. कोई भी स्ट्रेस, कोई भी बोझ आपके जीवन में ना हुआ, के प्रभु मैं तेरे सामर्थ के साथ. बस सीखो.